भाई ये जो साउंड इफेक्ट है, अगर आप इनको अपनी वीडियो में यूज करने के लिए लोगों का वीडियो सेव करते फिरते हो या फिर यूट्यूब पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर करके साउंड इफेक्ट निकालते हो तो रुक जाओ, क्योंकि आज के एआई टूल से आप सिर्फ टेक्स्ट के थ्रू अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट जनरेट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बस इस वाले एआई टूल के अंदर आने के बाद यहाँ पर अपने साउंड इफेक्ट को लिख देना है, कैसा आप साउंड इफेक्ट चाहते हो, पॉप, हूज, स्लाइड या कुछ भी, एंड बस आपको जनरेट पे क्लिक कर देना है एंड ये आपके टेक्स्ट के अकॉर्डिंग 4 डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट ला कर दे देगा। इसको आप आसानी से डाउनलोड करके अपनी फोन की गैलरी में सेव करके उसको अपनी वीडियो के अंदर यूज कर सकते हो। और ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री भी हैं, तो पिन कमेंट चेक कर लेना।